पापा पापा छोटी को चुड़ैल ले गया, जल्दी आओ पापा। चिंटू बेटा कहाँ है चुड़ैल? पापा चुड़ैल इस गोले के अंदर है। रुक जाओ बेटा, अभी देखता हूँ इस गोले के अंदर। ये लो। अरे बाप रे, इसमें तो हाथी है। अब इस गोले में देखता हूँ। ये लो। अरे बाप रे, इसमें तो ड्रैगन वाला सांप है। अब ये लास्ट वाला गोले में देखता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आप भी अपने मम्मी पापा से प्यार करते हैं तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना। ये लो। ये लो।